मेरे चैनल में आपका स्वागत है। और आज हम आपको हरी सब्जियों को स्टोर करने का बहुत आसान तरीका बताएंगे। क्रिएटिव रमा को सब्सक्राइब करें और वीडियो की तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। ये वीडियो खास उनके लिए है जिनके यहाँ फ्रिज नहीं है या फिर सब्जियां अधिक हो गई हैं और फ्रिज में हमारे रखने के लिए जगह नहीं होती, तो हम इसे बहुत ही आसान तरीके से एक हफ्ते के लिए किस तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं। तो हमें इसके लिए सारी सब्जियों को अच्छी तरीके से पहले धो लेना है। मैंने सारी सब्जियों को धो लिया है और ये अच्छी तरीके से सूख चुकी है। आप देख सकते हैं सारी हरी सब्जियों को मैंने धो लिया है और इसे मैंने पंखे की हवा के नीचे सुखा लिया है और अच्छी तरीके से सब्जियां सूख गई हैं। अब इसको रखने के लिए हमें इस तरीके की डलिया चाहिए जिसमें होल्स हो इस तरीके का। अगर ये बिल्कुल बंद रहेगा तो इसके अंदर हवा नहीं जाएगी, सब्जियां हमारी ख़राब हो सकती हैं। तो हमें इस तरीके की डलिया लेना है और इसके अंदर हम कोई कॉटन का कपड़ा लेंगे या रुमाल लेंगे और रुमाल को मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है और इसका पानी निचोड़ दिया है। अब हम डलिया में डाल देंगे इस तरीके से। ये हल्का सा गीला है अभी, तो इसके अंदर हरी मिर्च और नींबू को रखेंगे इस तरीके से। साइड में नींबू को रख देंगे और हरी मिर्च भी रख देंगे। और इसके साथ ही इसमें टमाटर भी रखेंगे। और सारे टमाटर को भी मैंने रख दिया है। और अब हमें एक कपड़ा और लेना है। मैंने एक कॉटन का कपड़ा और लिया है और इसे धो करके और इसका पानी निचोड़ दिया है मैंने। तो इसके अंदर ये हरी धनिया और पुदीना को रखेंगे इस तरीके से और इसे लपेट देंगे। हमें इसे बहुत कस करके नहीं लपेटना है, हल्के हाथों से लपेटना है। और इसे भी इसके अंदर हम रखेंगे और इसके अंदर इसे हम रख लेंगे। और अगर आप चाहें तो पुदीना को हम इस तरीके से भी स्टोर करके रख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारे पास एक पानी का जग है, इसके अंदर मैंने पानी डाला है और ये मैंने पुदीने का डंठल सहित इसके अंदर डाल दिया है। इसे हफ्तों के लिए इस तरीके से डाल करके रख सकते हैं और ये पुदीने की पत्तियां हमारी बिल्कुल हरी भरी रहती हैं। आप जब चाहें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप चाहें तो इस तरीके से रखें या फिर आपको आसान लगे तो इस तरीके से रखें जैसे मैंने कपड़े के अंदर लपेट करके रखा है। और इसे लपेटने के बाद हमें इसे किसी खुली जगह पे रखना है जहाँ पे हवा आती हो, धूप ना लगे वहाँ पर। किचन में या किसी भी कमरे में रखना है और बीच बीच में हल्का सा पानी का छिड़काव भी कर देना है। तो इसे हम इस तरीके से ढक देंगे और इसके ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। तो ये मैंने इस तरीके से सब्जियां को अच्छी तरीके से प्रिजर्व कर दिया है। आप एक हफ्ते के लिए इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको और भी तरीका बताती हूँ। तो इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हमें बड़ी बड़ी सब्जियों को रखना है जैसे कटहल, कद्दू, लौकी। तो इसके लिए हमने बड़ी डलिया लिया है और इसके अंदर हमें इस तरीके से वो भी कॉटन का कपड़ा हो, ये हमारे पास टॉवल है, तो इसे मैंने अच्छी तरीके से भिगा करके और निचोड़ दिया है और इसे डलिया के अंदर हम डाल देंगे इस तरीके से फैला देंगे। और ये भी डलिया हमारी आप देख सकते हैं इस तरीके की डलिया हमें लेना है जिससे आराम से हवा पार हो सके। तो हम इसे अच्छी तरीके से फैला देंगे। अब हम इसके अंदर इन सारी सब्जियों को रखेंगे। हमारे पास कद्दू है, कटहल भी रख देंगे इसमें, लौकी और तोरी को भी रखेंगे। जितनी भी सब्जियां हमारे पास है इस तरीके से हमें रख लेना है। परवल भी रखेंगे और इसके अंदर भिंडी भी रख देंगे, करेला भी रखेंगे। सारी सब्जियों को हमें अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। और अभी ये ध्यान में रखना है जो भी सड़ी सब्जियां हो उसमें हमें पहले ही निकाल देना है, नहीं तो सारी सब्जियों को ख़राब कर देती हैं। तो
सारी सड़ी सब्जियों को हम निकाल देंगे और धो करके सब्जियों को हम सुखा लेंगे। और साइड में कुंदरू भी रख देंगे। तो मैंने इस तरीके से सारी सब्जियों को सेट करके रख दिया है, आप देख सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इसी टॉवल से इसे हम ढक देंगे। और ये हल्का सा गीला है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल सूखे कपड़े में इसे नहीं रखना है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो सब्जी हमारी सूख सकती है। तो इस तरीके से इसे हम ढक देंगे। और दिन में इसमें हम कम से कम 2 बार हल्के पानी से छिड़काव करते रहेंगे और सब्जी को हम चेक करते रहेंगे। जो भी सब्जियां हमारी ख़राब होंगी उसे हम निकाल लेंगे और इस तरीके से इसे हम यूज़ करेंगे। तो अगर आपको मेरा सब्जियों को स्टोर करने का तरीका पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलेंगे एक नए अमेजिंग टिप के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।